الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم معجزة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي میرے عزیز سامعین، درس قرآن مجید میں آپ سب کا تہہ دل سے خیر مقدم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے آپ سبھی لوگ؟ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کرے آپ بہت اچھے رہیں، خوشحال رہیں، صراط مستقیم پر اللہ تعالیٰ آپ کو ثابت قدمی نصیب کرے، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی اور کامرانی عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ درس قرآن میں میرے ساتھ کون سی سورہ چل رہی ہے؟ سورہ مومنون۔ تو سورہ مومنون کی آیت نمبر 71 تک ہم لوگوں نے لاسٹ ویک کمپلیٹ کیا تھا، اور آیت نمبر 72 آنورڈز آج تفصیل سے ہم لوگوں کو جاننا ہے۔ تو آیت نمبر 71 سے پہلے کی جو چند آیات ہیں وہ ہم آپ کو چھوٹے سے ریویژن کے فارم میں ریکال کرا دیتے ہیں۔ سورہ مومنون کی سٹارٹنگ جس طرح مومنون کی صفات بیان کرنے سے ہوئی ہے، اسی طرح آیت نمبر 57 سے بھی کچھ مومنون کی فردر صفات مینشن ہوئی ہے۔ تو آیت نمبر 57 میں اللہ تعالیٰ نے ان کی جو نیک لوگ ہیں، جن جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں، مومنون ہیں، ان کی صفات میں کیا کیا بیان کیا ہے؟ آیت نمبر 57 ہے، یقیناً وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے لرزا اور ترسا رہتے ہیں، اور وہ جو اپنے رب کی آیات پر پختہ ایمان رکھتے ہیں، اور وہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، اور وہ جو دیتے ہیں اللہ کی راہ میں جو کچھ دیتے ہیں، اور اس طرح دیتے ہیں کہ دل ان کے ڈرتے رہتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو بھلائیوں میں کوشاں ہیں اور ان کے لیے سبقت کرنے والے ہیں۔ تو یہ کچھ چند اور صفات تھی مومنون کی جو بگننگ آف دا سورہ کے علاوہ یہاں پر بھی مینشن ہوئی ہے، یعنی اس کا ان آیات کا نیچر تھوڑا سٹارٹنگ والی آیات سے مل رہا ہے۔ آیت نمبر 62 میں فرمایا، اور ہم نہیں ذمہ دار ٹھہرائیں گے کسی جان کو مگر اس کی استطاعت کے مطابق، اور ہمارے پاس ایسی کتاب ہے جو بولتی ہے، لہٰذا ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ جس کو جتنا اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، اور ان سب کے ریلیشن میں اس کو جج کیا جائے گا، اور جو استطاعت سے زیادہ کا سوال کیا ہی نہیں جائے گا۔ آیت نمبر 63 میں فرمایا، لیکن ان کے دل اس سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے اور بہت سے مشاغل ہیں ان کے سوا جن کے لیے وہ دوڑ بھاگ کر رہے ہیں۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ بہت غفلت کا شکار ہیں، اور وہ جس چیز کے لیے دوڑ بھاگ کر رہے ہیں وہ مختلف ہے، وہ اللہ کے دین کی سربلندی نہیں ہے، وہ توحید کی اقامت نہیں ہے، بلکہ وہ مختلف مشاغل ہیں ان کے۔ آیت نمبر 64 میں فرمایا، یہاں تک کہ جب ہم ان کے خوشحال لوگوں کو عذاب میں پکڑیں گے تو اس وقت وہ چیخیں گے چلائیں گے، ان سے کہا جائے گا آج مت چیخو چلاؤ، اب ہمارے ہاں تمہارے کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ تو عذاب میں آنے کے بعد اللہ تعالیٰ بالکل اعلان برات کر دے گا۔ آیت نمبر 66 میں ہے، میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی جاتی تھیں تو تم اپنی ایڑیوں کے بل الٹے پلٹ جاتے تھے، تکبر کرتے ہوئے پیغمبر کو قصہ گو سمجھتے ہوئے چھوڑ کر چلے جاتے تھے۔ یعنی جس طرح ان کے قصہ گو ان کو کہانیاں سناتے تھے، رسول کی بات جو اللہ کی طرف سے وحی آئی ہے اس کو بھی اس طرح ہیڈلیسلی لیتے تھے کہ جیسے کوئی قصہ گوئی ہو، کہانی ہو، اور اس کو چھوڑ کر ایسے پیٹ پھیر کر استکبار کرتے ہوئے چلے جاتے تھے۔
آیت نمبر 68 میں فرمایا, تو کیا ان لوگوں نے اس کلام پر غور نہیں کیا, یا ان کے پاس کوئی ایسی چیز آ گئی ہے جو ان کے اگلے آبا و اجداد کے پاس نہیں آئی تھی؟ اس کی تفصیلات ہم نے لاسٹ ٹائم بتائی تھی. آیت نمبر 69 میں فرمایا, کیا انہوں نے اپنے رسول کو پہچانا نہیں تو ان کے لیے اس سے مغایرت محسوس ہو رہی ہے؟ آیت نمبر 70 میں فرمایا کہ یا وہ کہتے ہیں کہ اس کو کچھ جنون کا اثر ہے, بلکہ وہ تو ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں اور لیکن اکثریت کو حق ناپسند ہے. آیت نمبر 71 میں فرمایا, اور اگر حق ان کی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں تو آسمان و زمین میں جو کوئی ہے سب کچھ بگڑ جائے, بلکہ ہم تو ان کے پاس ان کی نصیحت لائے ہیں تو وہ اپنی ہی نصیحت سے اعراض کر رہے ہیں. یعنی حق پیروکار نہیں ہوگا لوگوں کا, بلکہ لوگوں کو حق کا پیروکار ہونا ہوگا. ورد وضاحت کے ساتھ ہم نے لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ اگر حق پیروی کرنے لگے لوگوں کی خواہشات کی, اللہ تعالیٰ ان کے حساب سے قوانین ان کے بنا دے, تو پورا آسمان و زمین کا نظام ہی بگڑ جائے. کیسے کہ سب کے نظریات الگ ہوتے ہیں, سب کی ڈیمانڈس الگ ہوتی ہیں, اور کوئی بری چیز کو اچھا اور جائز کو ناجائز, سب کا مزاج الگ ہوتا ہے. تو ان کے حساب سے اگر اللہ کے رسول ان کو کوڈ آف لائف دینے لگے, تب تو پورا زمین آسمان کا نظام درہم برہم ہو جائے. اب آیت نمبر 72 آنورڈز تفصیل سے جانتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ام تسلهم خرجا فخراج ربک خیر وهو خیر الرازقین. کیا آپ ان کے لیے کوئی خراج مانگ رہے ہیں ان سے, تو آپ کے رب کا اجر بہت ہی بہتر ہے اور بہت ہی بہترین رزق دینے والا ہے. دیکھیے یہاں پر ایک کرائیٹیریا ٹو جج بتا دیا گیا ہے کہ رسول کو فیک لوگوں سے کس طرح جج کر سکتا ہے کوئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ کو اتنا بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, یہ مشرکین مکہ, ان کو اتنا بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ جو کچھ انہیں بتاتے ہیں, آپ انہیں جو قرآن پیش کرتے ہیں, آپ جو انہیں نصیحت کرتے ہیں, اس کے بدلے میں کچھ آپ مانگتے ہیں. آخر ان کے شاعر اور ان کے قصہ گو لوگ جو قصہ گوئیاں کرتے ہیں, داستان سرائی کرتے ہیں, تو انعام اکرام ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا, انہیں انعام دیتے ہیں نا یہ. تو آپ اللہ کا کلام پیش جب کرتے ہیں اور اتنی مشقتیں اٹھاتے ہیں, تو کیا ان سے کچھ خراج مانگتے ہیں؟ یہاں پہ خرجن فخراج لفظ آیا نا, خرج کا جو معنی ہوتا ہے وہ خراج لفظ آپ لوگ کے لیے معروف ہوگا, ٹیکس کو کہتے ہیں اور اجر کو بھی کہتے ہیں. یعنی دعوت و تبلیغ کا کوئی معاوضہ مانگتے ہیں کیا؟ فائنینشیل ایڈ کوئی چاہتے ہیں کیا اس کام کو کرنے کے لیے؟ کوئی فائنینشیل ایڈ کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طلب کی نہیں کی؟ تو یہ بات ایک نبوت کی دلیل بھی ہوتی ہے کہ جو اللہ کا نبی ہے وہ کہہ رہا ہے اللہ کے پاس سے جو میرے پاس وحی آئی ہے میں وہ آپ کو پیش کر رہا ہوں, تو دیکھیں کہ اس کے بدلے میں کچھ مانگ رہا ہے کیا. اور اس کی پریویس لائف اور اس کے بعد کی لائف, نبوت کے بعد کی لائف کو کمپیئر کریں, یہ بالکل حجت ہے مطلب ان کے اوپر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھا خاصا اپنی بیوی بچوں کے ساتھ خوشحال تھے اور یہ سب ان کے اخلاق سے بالکل متاثر تھے اور بہت پسند کرتے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی ذمہ داری دے دی, ان کو نبوت کا منصب دے دیا, اور اس منصب پر فائز ہونے کے بعد وہ جو بیوی کی دولت تھی وہ سب بھی قربان ہو گئی, وہ جو چین و سکون تھا وہ بھی چلا گیا, بس محنتیں محنتیں, اور ادھر سے صرف ٹارچر اور پرسیکیوشن اور تانہ زنی, اور ادھر سے بس محنتیں اور محنتیں. دونوں لائف کو کمپیئر کر لیں, بیفور لائف آفٹر لائف کو جو نبوت سے, تو بہت کلیئر ہو جائے گا کہ بندے کی لائف اور زیادہ لگژوریس ہوئی ہے بعد میں, کہ اور زیادہ مشکل میں پڑ گیا ہے کیا. اتنا یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے کہ اگر کسی کو دنیاوی مال و دولت اور شہرت اور نام اور رتبہ اور وہ عہدہ چاہیے ہو تو بعد میں لائف اور بیٹر ہو جاتی ہے نا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی تھی وہ بعد میں نبوت کے بعد کتنی پریشان کن ہو گئی تھی, کتنی مشکل میں آپ کی زندگی آ گئی تھی, کتنی ٹائٹنس میں آ گئی تھی, اور پہلے والی لائف کتنی آسان تھی.
दौलत भी थी, खुशहाली भी थी, सुकून भी था, सब कुछ था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब से दावत का काम शुरू किया सब लोग दुश्मन हो गए और आप कितनी मुश्किलों में जी रहे थे और दौलत को भी खर्च करते करते पूरा खर्च ही हो गया था। तो ये बहुत बड़ी एक नबूवत की दलील है और तमाम अम्बिया ये दलील लिए रहते हैं अपने साथ कि जब उन्हें ज़ोर नबूवत होता है तो उसके बाद की लाइफ उनकी टफ़ हो जाती है, ना कि और ज़्यादा आसान और लग्जूरियस हो जाती है। तो ये बिल्कुल सिंपल लॉजिकल मैटर है कि कोई भी रैशनल पर्सन इसको आसानी से जज कर सकता है कि लाइफ बेटर हुई है कि और वर्स हुई है। तो इससे समझ में आ जाएगा कि सामने वाला एक्चुअली हक बोल रहा है, कुछ भी नहीं मांगता और कुछ भी उसका बदला नहीं लेता है, तो इसका मतलब वो हक पेश कर रहा है। और अल्लाह ताला का वो खैरुर राज़िकीन, और वो अल्लाह ताला सबसे बेहतर रिज़्क़ रसा हैं। यानी ऐ बेवकूफ़ो जहाँ तक तुम्हें रिस्क से वो कर भी रहे हो तो मेरा हम तुमसे नहीं चाहते, और हमें भी और तुम्हें भी अल्लाह जितना चाहता है उतना रिस्क देता है, तो हम तुमसे लेकर क्या करेंगे। अल्लाह ताला बेहतर रिस्क रसा है और दुनिया में भी जो दे रहा है वो बेहतर है, और उसके बदले जो आखिरत में रिस्क देगा वो बहुत बेहतर है। आयत नंबर 73, وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, और यकीनन आप उन्हें सीधे रास्ते की तरफ बुला रहे हैं। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको किस तरफ कॉल दे रहे थे, सिरात मुस्तकीम की तरफ। कोई मुआवजा नहीं ले रहे थे, उसका मतलब जो रास्ता दिखा रहे थे वो बहुत सीधा सिंपल रास्ता है और इसमें कोई टेढ़ और पेंच नहीं है। ये इस्लाम का मिजाज भी है कि बातें कुछ टेढ़ और पेच के साथ नहीं है, जो अहकाम है बहुत वाज़ह हैं, बहुत क्लियर हैं, और उसको फॉलो करने का तरीक़ा बहुत सीधा है। तो वो सिराते मुस्तकीम इसी लिए कहा जाता है, वो एकदम स्ट्रेट पाथ है, उसमें टेढ़ और पेच नहीं है, समझने में मुश्किल हो और करने में मुश्किल हो कुछ भी नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तमाम पहले मुखातब अव्वल जो थे उनके अहले अरब उनको और फिर पूरी दुनिया को सिर्फ सिराते मुस्तकीम की तरफ कॉल दे रहे थे। आयत नंबर 74, وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ, और यकीनन वो लोग जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते वो इस रास्ते से इन्हराफ करते हैं। लनाकिबून वर्ड आया है, नाकिबून नकबा से है, जिसका माना एक्चुअली होता है कि ज़मीन के कंधों पर चलना, और ज़मीन कैसी है, ऑलमोस्ट स्फेरिकल, तो उसमें ज़मीन पे चलेंगे तो इंसान मुड़ मुड़ के वहीं आएगा। तो मुड़ जाने के माना में ये लफ्ज़ आया है कि इन्हराफ करना, मुड़ जाना, ज़मीन के ऊपर चलने का मतलब मुड़ के फिर इंसान वहीं आएगा, तो मुड़ जाने के माना में है लना की बून, मुड़ जाने वाले। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं जो आखिरत का यकीन नहीं रखते ना वो इस रास्ते से, ये स्ट्रेट पाथ से वो मुड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि एक्चुअली इंसान के लिए अमल का जो दारुमदार है वो आखिरत पर ईमान रखने और ना रखने पर है। जो इंसान आखिरत पर ईमान और यकीन रखेगा वो इंतहाई ज़िम्मेदार इंसान होगा, और वो अपनी ज़िम्मेदारी को समझते हुए उसके अमाल बहुत बहुत समर जाएंगे। लेकिन आखिरत से इनकार करने का मतलब होता है ज़िम्मेदारी से फ़रार। यानी प्रॉब्लम क्या है लोगों को, मतलब वो आखिरत का इनकार क्यों रहता है, वो इस बात से बचते हैं ना कि जो कुछ भी हम कर रहे हैं उसके लिए हम अकाउंटेबल हैं, हमको जवाबदेही करनी है, तो ये उनको नहीं पसंद है, तो इस वजह से इनकार करते हैं। तो जब इनकार कर देते हैं तो ज़िम्मेदाराना मिजाज ख़त्म हो जाता है, फिर जैसे जाओ रहो, जब किसी बात का सवाल ही नहीं होगा तो फिर जैसे जाओ रहो ना। अगर क्लासरूम में क्लास लगा हुआ है, बस खाली क्लास ही रहे, एग्ज़ाम कभी ना हो और उसका रिज़ल्ट कभी ना आए, तो फिर मनमानी शुरू हो जाएगी ना, कौन पढ़ाई करेगा। लेकिन जब एग्ज़ाम होता है और रिज़ल्ट आता है तो उसकी वजह से अंडर प्रेशर पढ़ना होता है, तो इंसान ज़िम्मेदार स्टूडेंट रिस्पॉन्सिबल होता है ना कि हमें पढ़ना है, नहीं तो हम एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाएंगे। इसी तरह अगर दुनिया में रह के इंसान अपने आप को ये ना महसूस करे कि वो एग्ज़ामिनेशन हॉल में है, और अल्लाह ताला ने मतलब अनगिनत, ये नहीं कह सकते लाखों करोड़ों अरबों खरबों नियामतें दी हैं, नहीं कह सकते, अनगिनत ही सिर्फ कह सकते हैं अनकाउंटेबल ब्लेसिंग्स और फेवर्स जो हमारे ऊपर बेस्टो किया है, उसका क्या अल्लाह पाक हिसाब नहीं लेंगे।
जब हम ये सोचेंगे हिसाब नहीं लेंगे तो ऐसे ही गैर जिम्मेदार हो जाएंगे, फिर वो जैसे चाहेंगे इस्तेमाल करेंगे, जिस तरह भी चाहेंगे खर्च करेंगे और जिस तरह भी चाहेंगे अमल करेंगे। लेकिन जैसे ही आखिरत पर पुख्ता यकीन हो जाता है तो इंसान के अंदर जिम्मेदारी आ जाती है, वो एक जिम्मेदार मखलूक हो जाता है, वो डोंकी से अलग हो जाता है, वो चिंपैंजी से अलग हो जाता है। वरना खाना पीना, बच्चे पैदा करना, आराम करना, ये तो हैवानों के अंदर भी है, क्या फ़र्क रह गया इंसान और हैवान में। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो लोग आखिरत से इनकार करते हैं ये वो लोग हैं जो इन्हराफ करते हैं सिराते मुस्तकीम से। कहा नंबर 75, वलाउरहिमनाहुम वकशफना मा बिहिम मिन दुर्रिल लज्जू फी तुग्यानिहिम यअमहून। और अगर हम उन पर रहम फरमाएं और उनको जो तकलीफ़ है वो रफ़ा कर दें तो ज़रूर वो बढ़ते चले जाएंगे अपनी सरकशी में अंधे होकर। अब अल्लाह सुबहान तआला किसी तकलीफ़ किसी आजमाइश की तरफ इशारा कर रहे हैं। इसके लिए जो मुफस्सिरून की राय है वो ये है कि मक्का में जो कहत आया था उसकी तरफ ये उसके मुतालिक ये बात कही जा रही है। देखिए ध्यान रहे कि मक्का में कहत एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में जब मक्का में थे तब आया था, और एक बार जब मदीना हिजरत कर चुके थे तब आया था। तो ये पहले वाले कहत की बात हो रही है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरमियान में मक्का में मौजूद थे। और बुखारी की सही हदीस है कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदुआ पर यह कहत आया था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदुआ की थी कि अल्लाह जिस तरह यूसुफ़ अलैहि सलाम के ज़माने में 7 साल कहत रहा उसी तरह इनके मुकाबले में मुझे कहत से मदद फरमा। यानी इन्होंने इतना परेशान करके रख दिया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बदुआ करनी पड़ी, और बदुआ ऐसी लगी कि बहुत ज़्यादा सख्त कहत उनके ऊपर आ गया, यहाँ तक कि कुछ भी खाने का नहीं होता था। फिर हार मान के अबू सुफियान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे और रिश्तेदारी का वास्ता देकर बोले थे कि अब तो हम लोग जानवरों की खालें और खून तक पीने पे मजबूर हो गए हैं, तो आप प्लीज़ दुआ करें। तो इतना सख्त कहता है था। असल में ये जो छोटी आजमाइशें होती हैं ना वो बेहतर हैं, क्योंकि इंसान अगर नहीं मान रहा है नहीं सुन रहा है तो इंसान की मेजॉरिटी ऐसी होती है कि आसाइशों में अल्लाह को भूल जाते हैं। लेकिन जब आजमाइशें और मुश्किलें आती हैं तो उनमें से जो भी जिनकी भी अक्ल सलीम बची है और जिनका अभी दिल में कुछ भी नरम गोश है वो अल्लाह की तरफ ज़रूर पलटते हैं। तो ये जो कहर था वो उनको अल्लाह की तरफ पलटाने के लिए था कि सख्तियाँ पड़ेंगी मुश्किलें पड़ेंगी तो अल्लाह की तरफ रुजू करेंगे, फिर उन्हें जब फितरत की आवाज़ और नबी की वही की आवाज़ दोनों मैच होती हुई समझ में आएगी तो मान लेंगे। तो ये कहत उनके लिए वो एक छोटा अजाब था ताकि उस बड़े अजाब से वो अभी भी बच जाएं। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में इस मज़मून को बहुत जगह रिपीट किया है कि वो बड़े अजाब से पहले छोटे अजाब का मज़ा चखाया ताकि वो गिड़गिड़ाएं। हमें और आपको भी अपनी लाइफ की आजमाइशों के मुतालिक यही तसव्वुर रखना चाहिए कि अल्लाह हमें पलटा रहा है, क्योंकि हमारी अक्सरियत भी ऐसे ही है ना, आसाइशों और नियमतों में भूल जाते हैं अल्लाह ताला को, और जहाँ मुसीबत आती है तो फिर गिड़गिड़ाने लगते हैं, पलटते हैं, फिर वो एक अच्छा सा कनेक्शन हो जाता है। तो समझ लीजिए जो अब मुश्किलें आती हैं ना, आजमाइशें आती हैं, वो अल्लाह ताला एक मौका दे रहा है कि अपने रब से अपना रिश्ता उस्तवार कर लो, तुम नियमतों में नहीं कर रहे हो, अब मुश्किल आई है अब तो कर लो। तो लिहाजा उस कहत के मुतालिक फरमाया कि अगर हम इन पर रहम फरमाएं और ये जो मुश्किल इनके ऊपर डालिए ये हटा लें तो ये सरकशी में और बढ़ जाएंगे। यानी जहाँ इंसान को आसाइश मिलती है भूल जाते हैं अपने रब को और रिलक्टेंट हो जाता है और इनकारी हो जाता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हक की तरफ बुला रहे थे, नहीं मान रहे थे, और कहत आ गया। जब कहत में जितनी मुश्किल में तुमने पलट रहे हो तो अभी जब तुम्हारी ये अल्लाह ताला वो मुश्किल तुम्हारे ऊपर से हटा ले तो बिल्कुल ही तुम पीठ दिखा दोगे। तो अल्लाह ताला ने इसको यहाँ पर इस तरह से मेंशन किया। आयत नंबर 76 में फरमाया वलकद अखज़नाहुम बिलअज़ाब, और हमने उन्हें अज़ाब में पकड़ा था, फमस्तकानू लिरब्बिहिम वमा यतदर्रऊन,
और इसके बावजूद उन्होंने अपने रब के सामने आजिज़ी ना इख्तियार की और ना ही वो गिड़गिड़ाए। यहाँ पर फमस्तकानु जो आया है, इस्तकानु, वो काफ वाव नून से भी है और एक रूट इसका और भी हो सकता है, सीन काफ नून। तो काफ वाव नून से अगर ये वर्ड है तो काना यकूनु, कौन का माना होता है हो जाना, तो मतलब वो ना हुए। और अगर सकना से है, सीन काफ नून सकना से, तो उसका मतलब ठहर जाना होता है, तो वो ना ठहरे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो हमने इनके ऊपर अजाब डाला था, इसके अजाब इनके ऊपर पड़ा, उसके बाद भी ये ना हुए या ये ना ठहरे, आजिज़ी इख्तियार करने वाले और गिड़गिड़ाने वाले नहीं बने। यहाँ पे जो लास्ट में ये तदर्रउन लफ्ज़ आया है, तो तदर्रो का माना खुशू प्लस खुजू होता है, यानी दिल की नरमी और उसका झुकाव। और उससे पहले जो लफ्ज़ आ रहा है इस्तकानु, इसका ताल्लुक ज़ाहिर से है, गिड़गिड़ाना और मुड़ जाना। और जो दूसरा लफ्ज़ आ रहा है या तदर्रउन आ रहा है, तो तदर्रो इसका ताल्लुक दिल से है। एक चीज़ होती है ज़ुबान से इंसान गिरियाबस जारी करता है, गिड़गिड़ाता है, माफ़ी मांगता है, और एक दिल में नरमी पैदा होती है और दिल झुकता है किसी तरफ, तो वो अल्लाह की ज़ात की तरफ झुके। तो सख्ती डालने का अल्लाह ताला का जो मंशा था वो बयान किया गया कि हमने इनको अजाब डाला, लेकिन तब भी ना इनके दिल झुके, ना ये गिड़गिड़ाए, ना ये पलटे कि वो ऐसे हो जाते कि मतलब अब अल्लाह ही बचा सकता है, तो उस अल्लाह की खालिस करके इबादत करें और छोड़ दें बहुत सारे माबूदाने बातिल की परस्तिश करना और गिड़गिड़ाएं और रसूल की बात का यकीन कर लें कि वो हक़ है। नहीं, इनमें से कोई चीज़ नहीं हुई, वो जो इनकारी थे वो इनकारी ही रहे। तो ये हुज्जत बने करोज़े क़ियामत, वो वहाँ पे कहेंगे ना अल्लाह पाक आप हमको किसी तरह ये वाजे कर देते कि इतने बड़े अज़ाब में डालने से पहले हम कुछ गिड़गिड़ाते, कुछ छोटे मुश्किल आ जाती तो हम गिड़गिड़ाते, हम पलट जाते हैं आपकी तरफ। तो इसको पेश कर दिया जाएगा कि वो छोटा अज़ाब डाला गया था तब भी तुम नहीं पलटे। आयत नंबर 77, हत्ता इज़ा फतहना अलैहिम बाबन दा अज़ाबिन शदीदिन इज़ा हुम फीही मुबलिसून, यहाँ तक कि जब हम उन पर खोल देंगे बहुत सख्त अजाब का दरवाज़ा, तो जब ही उसमें बिल्कुल मायूस होकर रह जाएंगे। अब ये अजाब से मुराद या तो मौत है, या तो क़ियामत है, या तो फिर दुनिया का भी कोई अजाब, जैसे कि बद्र के लिए इनके लिए था, मुशरिकीन मक्का के लिए। तो ये सख्त अजाब, बड़े अजाब की बात हो रही है। तो जब क़ियामत का अजाब या मौत का अजाब या क़ियामत का अजाब देखेंगे ना, तो क्या करेंगे, तब बिल्कुल मुबलिसून हो जाएंगे। बलासा का मतलब मायूस हो जाना होता है किसी एडवर्स कंडीशन पे, बिल्कुल उम्मीद को खो देना और मुश्किल हालात में एकदम हाथ पैर ढीले कर देना, घबरा जाना और टिक नहीं पाना, इस्तिकामत नहीं हो पाना, ये सारे मीनिंग समाये हुए हैं बलासा का माना। तो मुबलिसून कौन, जो जब जो मुश्किल वक्त आए तो बिल्कुल घबरा के मायूस हो जाए, बिल्कुल हिम्मत हार जाए। तो जब वो वाला, जब बड़ा वाला अजाब देख लेंगे ना, तो बिल्कुल हिम्मत हार बैठेंगे कि हाय ये अभी तक हम क्या करते रहे रसूल के साथ, अब हमारे लिए कोई राह है? और जब कोई राह नहीं मिलेगी उनको, तो बिल्कुल मायूस हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। आयत नंबर 78 में फरमाया, वहुवल्लज़ी अंशा लकुमुस समअ वल अबसार वल अफ़ीदा क़लीलम मा तशकुरून, और वही है जिसने तुम्हारे लिए बनाए कान, आँखें और अक्ल, बहुत कम है जो तुम शुक्र अदा करते हो। अब अल्लाह सुबहान व तआला ने उनके उनको जो नियामतें दी हैं उसकी याद दहानी कराना शुरू कर दी। अल्लाह ताला फरमाने लगे कि हमने तुमको कान दिया, आँखें दिया, अक्ल दिया, शऊर दिया, तुम इसका शुक्र नहीं करते। इसका शुक्र क्या है कि कान दिया है उसे सुने, हक बात को सुने, आँखें दिया है उससे चीज़ों को देखें, हक को पहचाने, अक्ल दिया है मतलब जो सेंस डेटा जा रहा है
फाइव सेंसेस से उसे ब्रेन में ले जाके प्रोसेस करें, कंक्लूजन निकालें, कोई पॉजिटिव कंक्लूजन निकालें, बात को समझें। तो ये आँख कान और फाइव सेंसेस सारे और वो ये अक्ल, ये शऊर, ये फुआद, ये सब अल्लाह ताला ने दिया है। इसका कोई जो असल मकसद है वो भी तो पूरा होना चाहिए। ये कान म्यूज़िक सुनने के लिए और ये आंखें बेहयाई देखने के लिए तो नहीं दिया गया ना। तो हमको अल्लाह ताला ने जो सेंसेस दिए हैं उससे हम सेंस डेटा रिसीव करें और अपने सीपीयू में जो ब्रेन है हमारा उसमें डाल के प्रोसेस करें और आउटपुट निकालें। तो अगर हम थोड़ा गौर करेंगे तो चीज़ें समझ में आती है, क्योंकि अक्ल और फितरत भी रहनुमाई करती है। और जब वही अल्लाह ताला की तरफ से जो वही आई है, नबी जो ने जो पेश किया है, ये दोनों बात जब मैच करती है तो बात वाजे हो जाती है। तो थोड़ा सा गौर करता है इंसान तभी बात वाजे होती है। तो अल्लाह ताला ने इस ब्लेसिंग को इस तरह मेंशन किया कि हमने तुम्हें कान, आँखें और दिल दिए, तुम शुक्र नहीं करते। यानी कुछ नहीं तो तुम शुक्र में अपने रब के आगे गिर जाओ कि हम सुन सकते हैं, हम देख सकते हैं, हम समझ सकते हैं। और अगर ये सारी चीज़ें नहीं होती तो हमारी लाइफ कितनी बोझल होती। खाली इस बात पे जो जिसने दी है उसके आगे शुक्र का सजदा करोगे तो वही तो अल्लाह ताला चाहते हैं, तो ये भी नहीं करते। अब इसका इसमें एक साइंटिफिक व्यू पॉइंट भी है, उसको भी गौर करिएगा। कुरान हकीम ने जहाँ भी सेंसेस का जिक्र किया है, हियरिंग का और साइट का, उसमें हर जगह कुरान में हर मकाम पर ये समय व लब्सार इस तरह एक्सेप्शन केस बस वन है, बाकी सारी जगहों पर सुनने और देखने वाला बनाया। तुम्हें साइट दी, तुम्हें हियरिंग दी और साइट दी, यही सीक्वेंस आया है, कहीं पे इस तरह नहीं आया सिवाय एक जगह के। तो हम ये भी देखेंगे कि बायोलॉजी के जो स्टूडेंट्स हैं, एम्ब्रियोलॉजी के, उनको बिल्कुल पता है ये बात कि जब मदर्स वूम में जो फीटस होता है वो डेवलप हो रहा होता है तो पहले हियरिंग साइट डेवलप होती है और बाद में साइट डेवलप होती है। हियरिंग सेंस पहले डेवलप होता है, साइट उसकी समाज पहले और बसारत बाद में डेवलप होती है। तो कुरान ने यही सीक्वेंस लिया है, पहले सुनने वाला देख बनाया, फिर देखने वाला बनाया। 24th वीक हियरिंग सेंस डेवलप होता है और 28th वीक साइट डेवलप होती है, देखने के लायक वो 28th वीक होता है फीटस। तो अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में यही सीक्वेंस, तुमको देखने और सुनने वाला बनाया और तुम्हारे अक्ल अफवाद दिया, तुम्हें अक्ल शऊर दिया, दिल दिया, या दिल भी बोल सकते हैं या अक्ल शऊर भी बोल सकते हैं, लेकिन तुम शुक्र नहीं करते। तो हम और आप भी अगर अल्लाह ताला की इन आयतों पर गौर करें तो बिल्कुल शुक्रगुजारी करेंगे, लेकिन अगर मुनीम की शुक्रगुजारी ना की जाए तो ये कितना बड़ा कुफ्र है ना, इसीलिए तो ना शुक्री कुफ्र है। आयत नंबर 79, وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, और वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में फैला दिया और फिर तुम उसी की तरफ जमा कर दिए जाओगे। देखिए, जो चीज़ फैलाई जाती है वो बाद में समेटी भी जाती है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ज़मीन पे हमें फैला दिया है तो फिर क्या समेटेगा नहीं? यहाँ पर दो पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं। एक तो हमें समेटना है, हश्र, हमें समेट के जाना है। दूसरा पॉइंट ये वाजे हो रहा है कि वह इलैही तुहशरून, उसकी तरफ तुम पलटाए जाओगे, समेटे जाओगे। तो ये वाजे हो रहा है हमें अल्लाह की तरफ समेट कर जाना है, पलट कर अल्लाह की तरफ जाना है। तो क्या हम जिसके तरफ सबमिशन होना है हमारा, क्या उसकी प्रेपरेशन नहीं करेंगे? क्या हम उसके सामने खड़े होने लायक बन जाएं, उसकी कोशिश नहीं करेंगे? बल्कि अल्लाह ही की तरफ जब लौट कर जाना है और फरार किसी तरह नहीं मिल सकता, तो अब कौन सी अक्लमंदी है, कहाँ की अक्लमंदी है कि अल्लाह के अहकाम से फरार इख्तियार किया जाए और उसकी न माना जाए, जबकि पलट कर उसी की तरफ जाना है कोई रास्ता जहाँ से निकल लेंगे? अभी मौत आती है, सारी विल निकल जाती है हमारी। ये फ्री विल तो आजमाइश के लिए दी गई है ना, तो ये फ्री विल कितनी देर तक काम करती है? जब तक मौत नहीं आ रही है।
और मौत आ गई, सारे विल ख़त्म, अब वो होगा जो खालिक चाहेगा। अभी भी हम अपनी हर मर्ज़ी को पूरा करने पर कादिर नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक लिमिटेड हमको फ्री विल दी हुई है। तो टेस्ट तो तभी है ना जब फ्री विल हो, इख्तियार हो अमल का। और अभी मौत के बाद दो ख़त्म कहानी, अब लौट कर उसी की तरफ जाना है। कोई भी कहीं भी भाग के यूनिवर्स में अपने को बचा नहीं सकता कि हम उसकी तरफ जमा ना हो, तो उसी की तरफ जमा होना है। तो उसको मुंह दिखाने लायक अमाल भी होना चाहिए। आयत नंबर 18, वहुवल्लज़ी युहयी व युमीतु व लहु इख्तिलाफु लैलि व नहार, और वही है जो ज़िंदा रखता है और मौत देता है, और उसी का काम है दिन रात को बदलना। अफला तअक़लून, क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते। अब आफाक में, अभी इससे पहले नफ्स में गौर करा के अल्लाह ताला की पहचान करवाई गई थी, अब आफाक में गौर व फिक्र करा के पहचान करवाई जा रही है कि पहचानो अपने रब को। वो ज़िंदा करता है, वो मौत देता है, और दिन और रात बदलते हैं तो उसके हुक्म से बदलते हैं। तो अल्लाह ताला के साथ जो भी माबूदाने बातिल को की भी परस्तिश करता है, शिर्क करता है अल्लाह के साथ, किसी में ताकत है कि कोई मार दे या जिला दे और दिन और रात की तब्दीली कोई और कर दे, कि अब कोई और की मर्ज़ी चलनी है, दो दिन ही रह जाए रात ही ना हो, या दो दिन रात ही रह जाए दिन ना हो, ऐसा कोई और कर पाया है आज तक या क़यामत तक कर पाएगा। तो अफला तअक़लून, क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते, तुम्हारी मत मारी जा रही है कि जो जो खालिक है उसके उसके हाथ में हमारी मौत व हयात है, और ये जो कारखाना हयात चल रहा है, ये जो पूरा यूनिवर्स का निज़ाम चल रहा है, वो इतना मुनज़्ज़म तरीक़े से उसी के करने से चल रहा है, तुम उसके साथ एकदम झूठे माबूद बना लेते हो, एक रब के साथ इतने सारे फेक अरबाब बना लेते हो, क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते। जब तुम ये बात समझ ही रहे हो कि मौत और हयात उसी के हाथ में है, वो पैदा करता है और मारता है, कोई और ये काम कर नहीं सकता, तो उसके साथ दूसरों को एसोसिएट करने का क्या अक़ली बात है, ये बिल्कुल भी अक़ल से आरी बात है। अफला तअक़लून, क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते। आयत नंबर 81, बल क़ालू मिस्ल मा क़ालू अल्अव्वलून, बल्कि उन्होंने भी वही कहा जो उनसे पहले लोगों ने कहा था। आयत नंबर 82, क़ालू वइज़ा मितना व कुन्ना तुराबून व इज़ा मन्ना लमबऊसून, उन्होंने कहा था कि क्या जब हम मर जाएंगे और मिट्टी हो जाएंगे और हमारी हड्डियाँ रह जाएंगी, तो क्या हमें फिर उठा लिया जाएगा। यानी उससे पहले के रसूलों ने जब अपनी अपनी मिल्लत को दावत दी थी, तो उन्होंने भी यही कहा था। जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी तो कहा, वही बात इन्होंने भी कहा। क्या कहा? वही एक बात, क्या हम जब मर जाएंगे, सड़ गल जाएंगे, मिट्टी और हड्डियां हो जाएंगे, नेस्त तो नाबूद हो जाएंगे, फिर हमें नए सिरे से कैसे खड़ा कर दिया जाएगा। यानी उनको इस बात पर तो ईमान है कि पैदा करने वाला वो अल्लाह है, लेकिन उनको इस बात पर हैरानी है कि वो दोबारा भी पैदा कर सकता है, जबकि कोई चीज़ को पहली बार बनाना डिफ़िकल्ट होता है, दोबारा बनाना और आसान होता है। तो अल्लाह ताला जिसने आउट ऑफ नथिंगनेस आपको पैदा कर दिया, आपकी जो उम्र है उस पर से एक साल बढ़ा लें, आप कहाँ थे जब आपको आउट ऑफ नथिंग उसने वजूद में ला दिया। तो उसी तरह आप मिट्टी में सड़ जाएं, गल जाएं, गायब हो जाएं, ख़त्म हो जाएं, वो रिवाइव भी कर देगा, उसके लिए क्या मुश्किल बात है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि बस ये यही सवाल करते हैं, यही बात कहते हैं जो उससे पहले के लोगों ने कही थी जब उनके रसूलों ने उन्हें दावत दी थी, कि ये बात हमारी अक़ल से बाइद है, ये बात हमें समझ में नहीं आती। अच्छा, मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं, मुख्तलिफ़ तरह की मतलब उनका आखिरत पर ईमान था। कुछ ये इस तरह के थे कि उनको एक डाउट था कि मतलब नहीं होगी वो, या होगी भी क्या। कुछ थे कि उनको हल्का सा ईमान था, तो तभी तो उनके वो देवी देवता थे ना, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बनाया हुआ था,
और जितने बुत रखे थे वो सब को सिफारिशी बनाए हुए थे। किस दिन की सिफारिश का काम था भाई? वही आखिरत के दिन का ना। तो एक तरफ उनको सिफारिशी भी कहते थे और दूसरी तरफ कहते थे ये समझ में नहीं आता, रिवाइवल रिजरेक्शन, ये फिर से हमें पैदा कर दिया जाएगा, ये बात कैसे हो सकती है? तो और आगे क्या कहते थे, आयत नंबर 83 में फरमाया वलकद वईदना नहनु व आबाउना हाज़ा मिन क़ब्ल, इसी की धमकी हमें दी जा रही है, इससे पहले हमारे आबा अजदाद को भी दी गई थी। इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, ये कुछ भी नहीं मगर किस्से हैं अगले लोगों के। अब वो क्या इल्ज़ाम रख रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि हमें झूठी धमकियाँ दी जा रही हैं कि अगर नहीं मानोगे तो तुम पर अजाब आ जाएगा, नहीं मानोगे तो रोज़े क़ियामत जहन्नम में चले जाओगे। तो वो क्या कह रहे हैं, अरे हमारे आबाव अजदाद को भी इसी तरह कहा गया था, यानी इससे पहले के रसूलों की जो दावतें पहुँची तो उनसे भी यही कहा गया था, और ये कुछ भी नहीं किस्सा गोइयाँ अफसाने हैं, असातीर है, असातीर जमा है उसतूरत उनकी, कि ये कहानी गोई अफसाना गोई या पहलों के अफसाने हैं, जैसे पहलों से कहा गया था वही हमसे भी कहा जा रहा है, ये कोई नई बात लेकर नहीं आ गए। तो उनके नज़दीक पुरानी बात होना किसी बात के झूठ होने की दलील थी, लेकिन किसी चीज़ का नया या पुराना होना बात के सही या गलत होने की दलील तो नहीं होता। ये रैशनल थॉट पे कभी भी सेटिस्फाई नहीं कर सकता इंसान इस चीज़ को। कोई चीज़ पुरानी भी हो सकता है वो सही हो, कोई चीज़ नई भी हो सकता है वो सही ना हो, डिपेंड्स। तो ये कह रहे थे नहीं, ये अगलों के अफसाने हैं, यही उनसे भी कहा गया था, यही हमसे भी कहा जा रहा है, तो ये कोई दिल को लगने वाली बात नहीं। तो ये जो हाशर नाशर और जजा सज़ा का इनकार है ना, ये कोई नई बीमारी नहीं है 21st century की, ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये जो इस दौर के बहुत सारे मतलब बड़े बड़े काबिल लोग हैं वो ही नहीं इनकार कर रहे हैं। ये तो इतनी बड़ी गुमराही है, इसकी उम्र इतनी ज़्यादा है जो कि कह सकते हैं कि इबलीस की हमसिन है ये गुमराही, वहाँ से चली आ रही है। सब ने हर दौर में आखिरत और हश्र नश्र का इनकार किया है बहुतों ने। तो ये पुरानी बीमारी है उनकी भी, वो कह रहे हैं हमसे पुरानी बातें कही जा रही हैं, तो तुम्हारा इनकार भी पुराना है, कोई नई बात नहीं है, तुमसे पहलों ने भी इनकार किया था और अब 21st century में भी इस बात का इनकार किया जा रहा है। एंड देयर इज़ नो लाइफ आफ्टर डेथ, देयर इज़ नो लाइफ। आयत नंबर 84, قُلْ لِمَنِ الْأَرْضُ وَمَنْ فِيهَا إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, आप उनसे पूछिए कि ये ज़मीन और जो इसमें है सब कुछ किसके हैं अगर तुम जानते हो। आयत नंबर 85, سَيَقُولُونَ لِلَّهِ قُلْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ, ये कहेंगे अल्लाह ही के हैं, आप कहिए तो क्या तुम गौर नहीं करते। अब बड़ा प्यारा अंदाज है यहाँ पर, देखिए जो मुशरिकीन अरब थे ना, ये अल्लाह ताला को पहचानते थे और बहुत सारी सिफात उसकी मानते थे, और सिर्फ वही नहीं आज भी एक सुप्रीम पावर पे ज़्यादातर लोग बिलीव करते हैं सिवाय एटीस्ट के। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं ना भी इनसे पूछिए कि जो ज़मीन और आसमान और जो कुछ इसमें है वो सब किसका है, तो जब अपने दिल को टटोलेंगे तो कहेंगे कि इट बिलोंग्स टू अल्लाह सुभान व तआला, सब कुछ अल्लाह का है। सयकूलून लिल्लाह, ये सब अल्लाह का है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं इनसे कि अफला तदक्करून, क्या तुम गौर नहीं करते, जब ये आसमान और ज़मीन की पैदाइश सिर्फ वही कर सकता है और इसके अंदर जो कुछ है रख छोड़ा है वो उसने रख छोड़ा, ये सब उसी का से बिलोंग करता है, ये सब उसी का है, तो गौर नहीं करते कि तुम क्या अक्ल से बाइद चीज़ कर रहे हो कि जिसने सब कुछ पैदा किया और तुम्हारे लिए रिस्क और आसानी की और सारी आसानियाँ और आसाइशें ज़मीन पर पैदा कर दी तुम्हारी लाइफ सर्वाइवल के लिए, तुम उसकी इबादत खालिस करके ना करो और उसके साथ बहुत सारे देवी देवता और माबूदान बातिल को ठहरा लो, क्या तुम अक्ल से काम नहीं कर लेते कि तुम क्या कर रहे हो, जब सब उसी का है तो उसकी खालिस करके इबादत करो।
آیت نمبر 86 قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, آپ ان سے پوچھئے کہ ساتوں آسمانوں اور عرش عظیم کا مالک کون ہے. سیقولون للہ قل افلا تتقون, وہ کہیں گے یہ سب کچھ اللہ ہی کا ہے, تو ان سے کہیے کیا تم ڈرتے نہیں. اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, اچھا ان سے پوچھئے آسمان, پہلے زمین کی بات کی گئی, زمین کی پہلے نیچے کی بات کی گئی, ابھی اوپر کی بات کی جا رہی ہے. اچھا یہ جو آسمان ہے ساتوں وہ اور اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے, وہ سب کا مالک کون ہے, وہ ملکیت کس کی ہے. تو وہ کیا کہیں گے, سیقولون للہ, کہ وہ اللہ ہی کا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ان سے کہیے افلا تتقون, اے تمہیں ڈر نہیں لگتا, یہ آسمان ساتوں آسمانوں کا مالک اور عرش عظیم اس کے بھی اوپر عرش عظیم کا مالک اللہ تعالیٰ ہے, اور تم اس کے ساتھ ایسے چھوٹے چھوٹوں کو ایسوسیٹ کر رہے ہو, اس کی عبادت میں اس کی مخلوق کو ایسوسیٹ کر رہے ہو. تمہیں ڈر نہیں لگتا کہ آسمان کا کوئی ٹکڑا تمہارے اوپر گرا دے, تمہیں ڈر نہیں لگتا کہ وہ تمہیں زمین میں دھسا دے, تم ڈرتے نہیں, تم اس کے غضب سے بچتے نہیں, تم مان رہے ہو, تم سچائی کے ساتھ مان رہے ہو کہ یہ سب پیدا کرنا ہی ہمارے وہ حبل اور لات اور عزہ اور منات کا کارنامہ نہیں ہے, یہ کس نے پیدا کیا, اللہ تعالیٰ نے, اور اس کی ملکیت کس کی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہے, اس کو رن اور کنڈکٹ کون کر رہا ہے, سنبھالے کون ہوا ہے, وہ بھی اللہ تعالیٰ. تو پھر تمہیں ڈر نہیں لگتا کہ اس اللہ کے ساتھ تم اور بھی لوگوں کو مد مقابل بنا دیتے ہو, ڈرتے نہیں ہو اس بات سے. آیت نمبر 88 قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون, ان سے یہ پوچھئے کہ کون ہے وہ جس کے ہاتھ میں اختیار ہے ہر چیز کا اور جو پناہ دیتا ہے اور جس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی اگر تم جانتے ہو. آیت نمبر 89 سیقولون للہ قل فانا تسحرون, یہ کہیں گے یہ شان تو اللہ ہی کی ہے, آپ کہیے پھر کہاں سے تم پر جادو ہوا جاتا ہے. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ذرا سے ان سے پوچھئے کہ جو ملکوت ہے وہ کس کا ہے. ملکوت جو ورڈ ہے یہ ملک سے بھی ہے یعنی بادشاہی, اور ملک سے بھی ہے یعنی ملکیت, اونرشپ بھی اور کنگشپ بھی. تو اللہ یہ دونوں کو ملا کے ملکوت بنا ہے, یعنی اس کے اوپر بادشاہی کس کی ہے, رول کس کا ہے, کون رول کر رہا ہے, تو اللہ. اور اس کی ملکیت کس کی ہے, اون کون کر رہا ہے, تو اللہ. تو یہ جب زمین اور آسمان کی جو ملکوت ہیں یا سب کے اوپر بادشاہی اللہ تعالیٰ کی ہے, اور جس کے بارے میں کہا اللہ تعالیٰ نے مزید کہ وہو یجیر ولا یجار, جو پناہ دیتا ہے اور جس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا. یجیر یجار لفظ جور سے ہے جس کا مطلب ہوتا ہے پناہ دینا, جار پڑوسی کو بھی کہتے ہیں نا, تو پڑوسی اکثر ہی پناہ دیا کرتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان سے ذرا پوچھئے تو کہ زمین اور آسمان کا جو اختیار ہے یہ پورا ملکوت, اس کی بادشاہی اور اس کی ملکیت وہ کس کی ہے, اور جو پناہ دیتا ہے, اور اگر وہ پناہ نہ دے تو اس کے مقابلے میں کوئی اور پناہ دے نہیں سکتا, یعنی وہ ناراض ہو جائے اور غصہ بھڑک جائے اس کا اور وہ عذاب ڈالنا چاہے تو کہیں اور پناہ ملنے کی نہیں. تو وہ پھر کہیں گے اللہ, یہ شان تو صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ہے. تو اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں آپ کہیے کہ فانا تسحرون, تم کس طرح جادو کیے جا رہے ہو, تم پر کس طرح جادو ہو رہا ہے. کیا جادو کیا ہوتا ہے, جادو فیک چیز کو کہتے ہیں, دکھ رہا ہے کچھ اور ریالٹی کچھ اور ہے, جو ریالٹی ہے وہ نہیں دکھ رہی ہے اور جو دکھ رہا ہے وہ ریالٹی نہیں ہے, اسی کو جادو کہتے ہیں نا, آنکھ کا دھوکا. تو یہ جو کہا گیا فانا تسحرون, تم پر کیا جادو ہو رہا ہے, یعنی کس بات سے دھوکے میں آ رہے ہو تم,
किस बात से इतने बड़े धोखे में आ रहे हो कि सारी आसमान और ज़मीन की बादशाही उसी की है, लेकिन तुम उसके साथ दूसरे माबूद को एसोसिएट कर रहे हो। ये तुम किस तरह से धोखे में आ रहे हो? सब तो तुम अपनी ज़ुबान से बोल रहे हो कि अल्लाह है, अल्लाह है, अल्लाह है। सयकूलून लिल्लाह, इतना प्यारा अंदाज़ है जो है, जो उसका रिदम है। सयकूलून लिल्लाह, वो कहेंगे अल्लाह ही का है सब, अल्लाह ही का है सब। और आज भी इनकार करने वाले वो ये कभी भी नहीं कह सकते कि मतलब वो जो जितना जो भी देवी देवता आप एसोसिएट किए रहते हैं या कोई और पार्टनर्स अल्लाह के साथ एसोसिएट करते रहते हैं, वो ये कभी भी नहीं क्लेम कर सकते कि ज़मीन और आसमान वो चला सकते हैं, ये रात और दिन का आना जाना और ये पूरा मर्जी से होना, ये कभी भी नहीं क्लेम कर सकते कि ये 10 लोग मिल के 20 लोग या 33 करोड़ लोग मिल के चला सकते हैं। बिल्कुल भी नहीं चला सकते। तो वो एक सुप्रीम पावर पे कहीं ना कहीं अकीदा है। तो अल्लाह ताला कह रहे तुम फिर कहाँ से धोखे में पड़ रहे हो, किस बात से धोखे में पड़ रहे हो, क्या चीज़ तुम्हें वाज़े नहीं हो रही है। आयत नंबर 19, बल्ला यतीनाहुम बिलहक वइन्नहुम लकाज़िबून, बल्कि हम तो उनके पास हक लेकर आए हैं लेकिन ये यकीनन झूठे हैं। यानी जो ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर रहे हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से हक है और ये झूठे हैं। क्यों? ये सारी बात मान रहे हैं ना कि सब चीज़ की मिल्कियत अल्लाह की है, पैदा अल्लाह ने किया और ये कंडक्ट अल्लाह कर रहा है और ओनरशिप भी उसी की है और बादशाहत भी उसी की है, सब चीज़ मान रहे हैं ना। फिर जब ये देवी देवता और लात उज़्ज़ा मनात और सबको एसोसिएट करने लगते हैं तो फिर कहते हैं कि ये भी हमारे माबूद हैं, तो ये झूठ बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि इनके दिल में, इनके फितरत में ये बात वदियात है कि अल्लाह एक ही है और उसकी ही खालिज करके इबादत करनी चाहिए। फिर वो ज़ुबान से ना कबूल करें और आपका इनकार कर दें कि आप भी वही एक अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं ना उनको, फिर उस बात का इनकार कर दें तो समझ लीजिए फिर ये झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि अभी सारी चीज़ मान चुके हैं कि अल्लाह ही का है, अल्लाह ही का है, अल्लाह ही का है। तो फिर अल्लाह के साथ और माबूद को पुकारना, एक रब को छोड़कर मुख्तलिफ अरबाब की इबादत करना, ये सही है, इस बात में ये झूठे हैं। आयत नंबर 91, मत तख़ज़ल्लाहु मिन वलदिन वमा काना मअहु मिन इलाह, अल्लाह ने हरगिज़ किसी को अपनी औलाद नहीं बनाया और ना ही उसके साथ कोई और माबूद है। इदल लज़हब कुल्लु इलाहिम बिमा खलक़ा वलअला बअदुहुम अला बअद, अगर ऐसा होता तो हर माबूद अपनी मखलूक को लेकर अलग हो जाता और उनमें से एक दूसरे पर चढ़ाई कर देता। सुभानअल्लाहि अम्मा यसिफून, अल्लाह पाक है इससे जो ये बयान कर रहे हैं। कई लोगों ने कहा कि अल्लाह ने बेटा बनाया हुआ है। यहूद कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है और नसारा कहते हैं मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह का बेटा है और मुशरिकीन मक्का कहते थे कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने किसी को औलाद नहीं बनाया, उसके साथ कोई माबूद नहीं। औलाद का मतलब क्या होता है? कफ़ बराबर हो गया, कफ़ बराबर हो गया भाई, सैयद का बेटा सैयद ही रहेगा ना, पठान का बेटा पठान, बराबरी तो आएगी। तो अल्लाह औलाद बनाएगा तो अल्लाह के बराबर हम पल्ला ही तो हो गया वो। तो अल्लाह ने किसी को औलाद नहीं बनाया, अल्लाह ताले को कोई बुढ़ापा नहीं आएगा कि उसको बुढ़ापे की लाठी चाहिए, या वो उसके इल्म में कमी नहीं है ना ही उसके तसलसल, उसको अपना तसलसल बाकी रखने की कोई ज़रूरत है इंसानों से कि उसको याद किया जाए। ये सारी कमज़ोरियाँ इंसान के पास हैं इसलिए वो औलाद चाहता है। तो अल्लाह ने किसी को औलाद नहीं बनाया, उसके साथ कोई भी इलाह नहीं है। और अगर ऐसा होता कि एक से ज़्यादा खालिक होते, एक से ज़्यादा माबूद मुमकिन होते तो क्या होता? ये बहुत क्लियर यहाँ पे बताया गया है। क्या होता फिर? क्या होता? जो जो खालिक है और उसकी जितना जितना पोर्शन मखलूक है वो अपने अपना लेके अलग हो जाता और पूरे यूनिवर्स का कोऑर्डिनेशन बिगड़ जाता। जैसे कि एक माइथोलॉजी में है कि
जो औरत है वो किसी और की बनाई हुई है, अर्थ की बनाई हुई है, और जो मर्द है वो सन का पैदा किया हुआ है, उसका जो क्रिएटर है वो सन है। तो अर्थ औरतों को लेके अलग हो जाए और सन मर्दों को लेके अलग हो जाए तो कहानी ख़त्म ना। तो अगर ये जो दुनिया में जो परफेक्ट कोऑर्डिनेशन के साथ कायनात चल रही है, अगर इसमें डिफरेंट क्रिएटर्स होते और डिफरेंट ओनर्स होते तो वो कभी भी झगड़ा करते? जैसे कि कई माइथोलॉजी में, यूनानी माइथोलॉजी में, हिंदू माइथोलॉजी में, ये सब में है कि आसमान पे झगड़े होते हैं, कत्लो गारत होती है, खून होता है भगवान भगवान में, ठीक है। ये क्या है? ये इस बेवकूफ़ी का नतीजा है कि जब अलग अलग क्रिएटर्स माने जाएंगे और हर चीज़ के अलग अलग, तो वो आपस में कॉम्पिटिटर्स हो जाएंगे, फिर वो आपस में लड़ाई झगड़ा भी करेंगे, तो पूरा तो कायनात का निज़ाम ही बिगड़ गया होता अगर ऐसा कुछ हो रहा होता जो स्क्रीन पे हम लोग देखते हैं, लड़ाई हो रही है आसमान के ऊपर। तो कोई मर्द लेके अलग हो गया, कोई औरत लेके अलग हो गया, कोई ने कहा बारिश नहीं बरसेगी, कोई ने कहा सूरज नहीं निकलेगा, हो गई कहानी ख़त्म। पूरा कायनात मुनज़्ज़म तरीके से जो चल रही है चल ही नहीं सकती थी। ये बहुत सिंपल लॉजिकल बात है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर ऐसा होता, एक से ज़्यादा माबूद होते, तो सब अपनी अपनी खिलकत, अपनी अपनी क्रिएशन को ले लेके अलग हो जाते, पूरा निज़ाम बिगड़ जाता और एक दूसरे पे चढ़ाई कर बैठते, लड़ पड़ते। एक छोटा सा इदारा दो बराबर के ओहदों के अंडर में नहीं चल सकता, वहाँ का निज़ाम बिगड़ जाता है। डायरेक्टर्स बहुत सारे हो सकते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर सिर्फ एक होता है, ठीक है। बहुत सारे टीचर्स हो सकते, प्रिंसिपल सिर्फ एक होता है। जो अथॉरिटी, जो मेन सबसे हाईएस्ट पोस्ट होती है वो सिर्फ एक होती है। अगर उसी पोस्ट पे दो लोगों को बैठा दिया जाए, पूरा नीचे तक का निज़ाम ख़राब हो जाएगा, वापस में जब भी होगा झगड़ा ही हो जाएगा। तो एक के एक मेन होता है, बाकी उसके मातहन होते हैं, इस तरह हायरार्की होती है, तो सिस्टम बहुत ठीक से चलता रहता है। तो अल्लाह ताला एक माबूद है और एक ही हो सकता है, क्योंकि वो, और दुनिया में जो कुछ चल रहा है बहुत स्मूदली चल रहा है, ये इस बात की दलील है कि चलाने वाला सिर्फ एक है, मुदब्बिर एक है, खालिक एक है, और जो भी चीज़ है सब उसकी मखलूक है, और सब के सब उसके मोती फरमाबरदार हैं। इसलिए किसी को कोई हैसियत हासिल नहीं है कि उसकी नाफरमानी करे, कि बादलों की हिम्मत नहीं है कि वो बारिश का हुक्म और ना बरसे, और सूरज की हिम्मत नहीं है कि वो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करे और वो हीट देने के बजाय बर्फ़ देने लगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है ना। तो ये सब कुछ इतना डिसिप्लिन वे में चल रहा है, ये भी अपने आप में तौहीद की एक दलील है। गौर करेंगे समझ में आएगा, मद्दा परस्ती के पर्दे पड़े रहेंगे नहीं समझ में आएगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सुभानअल्लाह अम्मा यसिफून, अल्लाह पाक है उससे जो ये लोग बयान करते हैं। यानी शिर्क इतनी बड़ी गलाजत, इतनी बड़ी हिमाकत है, इतनी बड़ी बात है कि आसमान इस एहसास से फट पड़ने को है, ज़मीन खुल पड़ने को है, और पहाड़ रेजा रेजा हो जाने को है इस बात से कि कोई कहे अल्लाह ने बेटा बनाया हुआ है या अल्लाह के साथ कोई और भी बराबर का एसोसिएट है। ये इतनी बड़ी और घिनौनी बात है, यानी अल्लाह ताला की मारिफत का एक ज़र्रा ज़र्रा, जिसको एटम कह सकते हैं, एक एटम, एक ज़र्रे के बराबर भी अल्लाह की मारिफत किसी को हासिल हो जाए तो ये शिर्क जैसी गुमराही तो एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती। ये वहीं पे एग्जिस्ट कर सकती है जहाँ पे अल्लाह ताला की मारिफत बिल्कुल हासिल ना हो, पहचानते ही नहीं कि किसको क्या कह रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात और उसकी सिफात और उस पर गौर व फिक्र करने के बाद सिवाय सरेंडर होने और सजदे में गिर जाने के और कोई ऑप्शन नहीं बचता इंसान के पास। लेकिन जब अल्लाह ताला की मारिफत हासिल ही जब जिसको नहीं होगी, बस वही शिर्क कर सकता है और कोई कर ही नहीं सकता शिर्क। इसी गलीज़ ऐसा गलीज़ गुनाह है, रोज़े आखिरत मतलब इतना ज़्यादा पछता जाएंगे, इतना शर्मिंदा हो जाएंगे कि हमने क्या किया था, और अपने शिर्क का इनकार करने लगेंगे मुशरिकीन, हमने तो कभी शिर्क किया ही नहीं है। अल्लाह ताला की खाली
अल्लाह ताला के उनको मतलब दीदार नसीब नहीं होगा, खाली वहाँ की हैबत और अल्लाह ताला के अर्श और उसके सब कुछ को देख के गएंगे। हम कभी शिर्क कर ही नहीं सकते, इस तरह अपने शिर्क का इनकार कर देंगे। तो ये इतनी इतनी अजीब बात है। अल्लाह ताला फरमाते हैं पाक है अल्लाह, पाक है अल्लाह उनकी इस बयानबाजी से। आयत नंबर 92, आलिम الغيب والشهادة وتعالى عما يشركون, वो जानने वाला है हर गैब और जाहिर का, चुनांचे वो बहुत बुलंद है उस शिर्क से जो ये लोग बयान कर रहे हैं। यानी जब वो आलिम الغيب है तो उसको क्या ज़रूरत है कि वो अपने साथ और पार्टनर्स भी रखे, वो तो अव्वल तो आखिर हर चीज़ अकेले ही जान रहा है ना, उसको हर चीज़ का इल्म है, उसको ज़रूरत नहीं है कि कहीं से इन्फॉर्मेशन वो किसी से मंगाए। ज़रा जाओ वहाँ पे तो श्रीलंका में जाके देख कर आओ क्या हो रहा है, ज़रूरत नहीं है ना, वो तो आलिमुल गैब है। तो अल्लाह ताला बिल्कुल पाक है इस बात से और बहुत बुलंद है इस बात से कि उसके कोई पार्टनर्स हों, बिल्कुल अल्लाह बुलंद है इससे। यानी ये पूरी जो आयात थी वो तौहीद और आखिरत के इस बात में थी और शिर्क और इनकार आखिरत के रद्द में थी, और दोनों जो मज़मून हैं ये आपस में बहुत ज़्यादा इंटरकनेक्टेड हैं। जो इंसान अल्लाह को पहचान जाएगा वो उस अपने आप को अकाउंटेबल मानेगा कि हमें उसके सामने अपनी अपना हिसाबो किताब देना है, इसलिए वो आखिरत पर ईमान लाएगा। और जिसके अंदर अकाउंटेबिलिटी होगी वो ये बात समझ जाएगा कि कोई तो हिसाब लेने वाला होगा मालिकी यौमिद्दीन, तो वो अल्लाह ताला को एक जान लेगा। ये दोनों चीज़ आपस में इंटरकनेक्टेड है। तो आखिरत का इनकार भी एक्चुअली अल्लाह ताला को नहीं पहचानने की वजह से होता है, और अल्लाह ताला के शिर्क भी आखिरत के इनकार की वजह से होता है। तो ये दोनों चीज़, ये जो सारी आयात थी ये साथ में चली थी, शिर्क का इब्ताल और आखिरत का इस्बात, ये साथ में चली थी। और हर आयत से दोनों चीज़ वाज़े हो रही थी कि अल्लाह के साथ कोई पार्टनर एसोसिएट नहीं किया जा सकता, और आखिरत होने वाली है, ये दुनिया है तो कोई आखिरत भी है, यहाँ पर बो रहे हैं तो वहाँ पर काटना है। आज के लिए इतना ही। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सभी को शिर्क की गलाजत से बचाए और हम सभी को अल्लाह ताला तौहीद नसीब करे, पुख्ता तौहीद दिल के अंदर, ऐसा अकीदा तौहीद जो हमारी नजात के लिए काफ़ी हो जाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला हम सबको कुरान पढ़ने, समझने, गौर व फिक्र करने, अमल करने और दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।